नमस्कार जी। हमारे शरीर में 3 तरह के दोष पाए जाते हैं, वात, पित्त, कफ। आज मैं आपको कफ के बारे में बात करेंगे। आज हम कफ प्रवृत्ति के लोग होते हैं जिनके शरीर में जल की अधिकता होती है। आप अपने आप को भोजन से ठीक कर सकते हैं। 90% तक आप अपने आप को भोजन से ठीक कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप कोई भी ठंडी चीज़, बासी चीज़ नहीं खाएं, फ्रिज में रखी हुई चीज़ें ना खाएं, सफ़ेद चीज़ें ना खाएं, दूध, दही, केला नहीं खाना। आपको डस्ट से बचना है। खाने में आप खजूर इस्तेमाल करें। भुने हुए चने ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। बेसन की रोटी खाएं। बॉइल्ड सब्जियों में आप काली मिर्च और लाहौरी नमक छिड़क के खा सकते हैं। आप चावल को कम से कम, कभी कभी ताज़ा चावल है तो आप थोड़े बहुत खा सकते हैं, वरना उसे भी अवॉइड करें। आप धूप में बैठा करें ज़्यादा। सुबह की धूप 7 से 8 बजे तक की धूप, जो सुबह सुबह मॉर्निंग में, वहाँ आप बैठें। विटामिन D3 मिलेगा आपको उससे। वो मॉर्निंग में अगर आप धूप में बैठते हैं तो आप उससे भी आप सर्दी से, कफ कोल्ड से बचे रह सकते हैं। तुलसी की, अदरक की चाय बना के पिएं। मसाले वाली चाय कह सकते हैं आप इसको। लौंग डाल लें, काली मिर्च डाल लें, उसकी आप चाय पी सकते हैं। आप दूध की चाय ना पिए, चीनी को अवॉइड करें। आप गुड़ की चाय पिए, काली चाय पिए। अपने आप को सेफ रखें। सात्विक भोजन करें। तला भुना, मिर्च मसाले वाला भोजन ना करें। आइसक्रीम से परहेज करें। कोई भी ऐसी चीज़ ना खाएं जिससे आपको एलर्जी होती है। जो चीज़ आपको रात में, आप जैसे लेटते हैं, आपकी नाक बंद हो जाती है, हाथ पैर आपके ठंडे हो जाते हैं। कफ प्रवृत्ति के लोगों का खून भी थोड़ा ठंडा होता है, तो उनको ज़रा सी डस्ट हुई, थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ तो बहुत जल्दी पकड़ में आते हैं। तो आप अपने आप को इन चीज़ों से बचा के रखें। स्वस्थ रहें, खुश रहें। थैंक यू।